हेलो, अस्सलाम वालेकुम। और सुनाओ कैसे हो? जी, जी, मैं अच्छी हूँ, आपकी दुआ है। और सुनाओ तुम क्या कर रहे थे अभी? अच्छा, अच्छा और सुनाओ नाश्ते से फ्री हो गए? और सुनाओ लंच कर लिया आपने? अच्छा लंच में क्या खाया आप बताओ? अच्छा, अच्छा मैं भी खाऊँगी ये सब कुछ। अच्छा, अच्छा आज मैं भी सोच रही हूँ कि रात में यही बनाऊँ जो आपने खाया है लंच में। अच्छा चलो मैं सोचती हूँ, सोच रही हूँ कि यही पका के खाऊँ रात में डिनर में। अच्छा सही है और सुनाओ घर वाले सब क्या कर रहे हैं? अच्छा, अच्छा। अच्छा चलो सही है मुझे अभी पेशाब आ रहा है, मैं आपसे बाद में बात करूँगी कॉल पर। मुझे ज़रा पेशाब आ रहा है, मैं आपसे बाद में बात करती हूँ, ठीक है? ओके, ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बाय। आई लव यू जान, ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बाय। मेरी जान, ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बाय।